गाइस देखिए, आज हमारे घर के पास एक कुत्ती ने बच्चे दिए थे, तो मैंने उसके लिए एक छोटा सा घर बनवाया। देखिए इसके नीचे रहेगी। मैं इतना कहना चाहता हूँ, जहाँ पे भी ऐसा कुछ हो तो प्लीज़ मदद कीजिए, कि इन बेचारों की कोई मदद नहीं करता है। तो अगर आप उनकी हेल्प करोगे तो फ्यूचर में हमारी भी हेल्प